Okay, so we are live now. Sure. And Suraj bhai, Manan bhai, Maheep bhai, thank you so much for joining. Om Asnani will be joining in 1 minute. He is actually managing the entire stream for me. So, and he's also the panelist into this session. So he'll be joining in just 1 minute and then we can start discussing. I would have to leave in few minutes. I'm just giving you a heads up. I'm so sorry, guys. Thoda mess up ho gaya tha. Manan bhai is like jumping into two different sessions into 5 to 6 mein. Manan bhai is jumping into two sessions. So, thoda idhar, thoda udhar. Aisa plan hai unka abhi. I'll try to come back towards the end of the session. Yeah, sure. Aaj jabar hua character establish karun, bhai Sidhu climax jo hai awanu like. पिक्चर में बच्चे के मानो नहीं जो ही ले जाओ तुम लोग स्टोरी डेवलप कर ही ले जाओ मुझे क्लाइमेक्स में मड़ी है ओके मेरी गुजराती कहीं निकल जाए तो महेश जी मुझे वहीं थोड़ा ऐसा बताइएगा कि हेलो नहीं मेरे को सब चलेगा गुजराती में कर लो चाहे सारा का सारा ऐसा बस आप समझ लेते हैं चलो वो बढ़िया है हमारा ये माहिप सर ने गुजराती आवड़े जी बहुत सारा अद्भुत તો મારા નસીબ લો અને વ્યુઅર્સ ના ભી કે મારું હિન્દી ની સાંભળવું પડે એટલું બધું જાજુ એમને બટ એઝ અ ફોર્મલ ઇન્ટ્રોડક્શન વી હેવ મહીપ સિંઘજી વિથ અસ મહીપજી ઇઝ અ વેરી વેરી રિનાઉન્ડ સ્ટેન્ડ અપ કોમેડિયન એન્ડ નોન ફોર હિઝ યુનિક કોમેડી સ્ટાઇલ વી હેવ મનન દેસાઈ વિથ અસ મનન ભાઈ ઇઝ ધી ફાઉન્ડર ઓફ કો ફાઉન્ડર ઓફ ધી કોમેડી ફેક્ટરી એન્ડ અ રિનાઉન્ડ સ્ટેન્ડ અપ કોમેડિયન ઓફ ગુજરાત એન્ડ નાઉ ઇન્ડિયા We have Suraj Baraliya with us. Suraj Bhai is the part of Craft Cafe comedy team. He's a stand-up comedian. He's a comedy writer. And he experiments into different writing eras and genres. And we have Om Asnani with us. Om is a part of Cafe comedy, stand-up comedian, and also the co-founder of an event management company called Atrangi Events. So, yeah. We all are here. But then tomorrow, watch out. Everyone can hear me and see me and see each other as yeah. well, right? It's all yes. audible and visible. Yes. Amazing. Yeah. So let's jump into the discussion. एक individual question से हम शुरू करते हैं जो मेरे दिमाग में as a part of the curiosity चल रहा है तो I'll ask that to each one of you. The subject which we want to topic the which we want to discuss today is the art science and commerce of stand up. तो we'll start with a unique style any comedian can have as an art of the stand up comedy field. So we'll ask Manan bhai what do you think like what role it plays एक यूनिक कॉमेडी स्टाइल होना किसी भी कॉमेडियन के लिए जो उसका खुद का है या यूनिक है हाउ इम्पोर्टेंट इज दैट या आई ऑलवेज जब भी मैं बात करता हूँ किसी के साथ तो मैं जो भी कॉमेडी एस्पायर करता हूँ उसको मैं यही बताता हूँ कि इफ यू ट्राई टू डू समथिंग विच एनीबडी एंड एवरीबडी इज डूइंग इन द मार्केट तो उसका मतलब नहीं बनता है आपको यू नो देयर इज अ वॉइस विच इज क्लोज टू एवरीवन एंड द of a stand-up comedian is to be as close to his voice as possible. Right. क्योंकि कई बार कई सारे open micers, कई सारे नए comedians आते हैं, तो they try to do something which people are already doing in the market. Or, you know, somebody gets influenced by Zakir Khan, or somebody gets influenced by Abhishek Upanyu, or somebody gets influenced by Maheep Sir, or whosoever, right? और वो style करने की कोशिश करते हैं बहुत career की शुरुआत में. Right. But जैसे जैसे वो कॉमेडी को नजदीक से देखते हैं समझने की कोशिश करते हैं वैसे वैसे उनको रियलाइज होता है कि ये आर्ट फॉर्म कितना ओरिजिनल है और कितना यूनिक है और उसमें अपनी खुद की एक वॉइस होनी बहुत जरूरी है सो एंड दैट यू नो व्हेनेवर यू ट्राई टू प्रिटेंड टू बी समबडी एल्स ऑन स्टेज वो तुरंत दिख जाता है सो यू हैव टू बी एज ऑनेस्ट एज पॉसिबल ऑन स्टेज तो ही आप ऑडियंस के साथ कनेक्ट कर पाओगे सो दैट्स व्हाट इट इज दैट आई पर्सनली फील कि मैं अभी भी खुद के वॉइस जो है उसके नजदीक नहीं आया हूं आई एम स्टिल एक्सप्लोरिंग डिफरेंट स्टाइल्स सो डू यू आल्सो बिलीव दैट इट लाइक जब शुरुआत करते हैं कॉमेडी करियर की कोई भी एस्पायरिंग कॉमेडियन तो लाइक ही डू नॉट नो और शी डू नॉट नो व्हाट स्टाइल ही और शी परस्यू और क्या उसका खुद का स्टाइल है तो इट ऑलवेज स्टार्ट विद लाइक मिक्स एंड मैच कुछ करते हैं कुछ सोचते हैं फिर लगता है कि नहीं दिस इज नॉट माई स्टाइल और दिस इज कॉपी ऑफ समथिंग वो एक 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 जर्नी होती है ना खुद का स्टाइल फाइंड आउट करने की भी हाँ तो मैं इसीलिए चाहे वो सीनियर कॉमिक्स हो
चाहे वो यंग कॉमिक्स हो, सबको यही बताता हूँ कि डोंट बी इन कंपनी ऑफ पीपल हु विल ऑलवेज अप्रिशिएट यू. दैट्स व्हाट ऑलवेज विल यू नो ट्राई, यू विल लूज योर पाथ इफ यू गेट पीपल हु विल ऑलवेज अप्रिशिएट यू. यार आज तो तूने किल किया यार, आज बहुत अच्छा था. हाँ ठीक था, सही था, ऐसा सब फीडबैक मिलता रहेगा. तो यू विल नॉट ग्रो एज अ कॉमेडियन और एज एनी आर्टिस्ट. सो यू नीड टू कीप कंपनी विद पीपल जो आपको you know who will call a spade it's as right. simple as that. So extremely sorry to interrupt, there is a problem into the voice, I guess. Om bhai, can you please look into that? Okay, please continue Manan bhai. So you don't need a lot of gear around you. Bhool gaya wapas aaye bina de har baar aur kai baar aisa hota hai, ek baar aap ek level pe pahunch jate ho uske baad yes mein ha mein ha milane wale bahut hote hain. So you always need constructive criticism for your work, aur wo bahut zaruri hai for any person to find their right voice, their right kind of approach on stage. Right. Okay, so the audio problem is solved. It was like a bit of a problem for a couple of minutes. Maheep ji, I would like to ask you something. And that the question is that ये जो writing technique या कोई भी एक format होता है किसी भी artist का, जब वो हम कुछ comedy लिखते हैं, whether we write it for screen or for a stand-up comedy set, तो वो writing techniques या format जो हर comedian या हर comedy writer लिखने की कोशिश करता है, does it make it mechanical? वो कई बार वो एक format में लिखना या उस technique को लेकर लिखना, वो कहीं ना कहीं वो performance को या writing को या final piece of art को वो mechanical बना देता है, या ये जरूरी है एक technique को follow करना? मेरे ख्याल से जब स्टैंड अप कॉमेडी के लिए हम लिखते हैं, अपने लिए लिखते हैं, तो इनहेरेंटली स्टैंड अप कॉमेडी में क्या है कि आप स्टेज पे यू गो एज योरसेल्फ, राइट? जैसा अपोज टू थिएटर, वो जो फोर्थ वॉल बोलते हैं थिएटर में, हाँ. वो नहीं होता है स्टैंड अप कॉमेडी. राइट. तो आप जब स्टेज पे स्टैंड अप कॉमेडी के लिए अपने खुद के लिए लिखते हैं या कुछ भी बनाते हैं, बेटर मटेरियल बनाते हैं, तो उसमें आपको थोड़ा फ्रीडम रहता है कि आप यू गो एज योरसेल्फ. और जैसे मनन बोल रहे थे कि अपना वॉइस खोजने के लिए, तो अगर आप अपना इंडिविजुअल वो नहीं लेके जाएंगे स्टेज पे, तो वैसे भी काम नहीं करेगा. पर जब आप थोड़ा सा और ग्रो करते हैं एज अ राइटर और एज अ कॉमिक राइटर या कॉमेडियन, बहुत लोगों को लगता है कि कोई अगर स्टेज पे फनी है तो वो बहुत अच्छा कॉमेडी लिख भी लेगा. उसको वेब सीरीज दे देते हैं, उसको कुछ रेडियो का पॉडकास्ट दे देते हैं, कुछ दे देते हैं, तो बहुत फनी रहेगा. तो पर हर चीज का फॉर्मेट समझना बहुत जरूरी है. देयर आर रिस्ट्रिक्शंस. अगर आपको कोई मूवी दे देता है लिखने के लिए, स्क्रीन प्ले दे देता है लिखने के लिए, तो यू कैन नॉट वंडर अबाउट कि अरे मैं तो डार्क जोक ही करता हूँ, मेरे तो ऐसा जमता नहीं है, मैं तो जब तक कोई दो तीन पॉलिटिशियन का मार नहीं लूंगा मेरे को मजा नहीं आता. तो यू कैन नॉट गो दैट वे. यू हैव टू बी विद इन दैट पैरामीटर. और ऑफकोर्स वो अगर आप स्क्रीन के लिए लिख रहे हैं या आप रेडियो के लिए लिख रहे हैं या अगर आप कोई प्ले लिख रहे हैं या कोई वेब सीरीज लिख रहे हैं, हर एक का फॉर्मेट अलग है. देयर आर रिस्ट्रिक्शंस, बजट रिस्ट्रिक्शंस है, हर चीज का रिस्ट्रिक्शंस है. आप अपना इमेजिनेशन को यू कांट रन इट वाइड. आपको ब्रीफ के अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा. अगर आपको True. किसी ने एक एड फिल्म बनाने के लिए लिखने के लिए दिया है, तो विद इन 10 seconds, विद इन 50 seconds, 15 seconds, यू हैव टू टेल अ स्टोरी. राइट. सो ऑफ कोर्स टेक्निक बिकम्स इम्पोर्टेंट. यू हैव टू बी वेरी स्मार्ट, वेरी क्रिएटिव, एंड यू हैव टू बी वेरी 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 यू नो वेरी वेरी ब्रीफ एंड वेरी वेरी प्रिसाइज टू कन्वे द एग्जैक्ट मैसेज दैट गाय इज ट्राइंग टू make it right. So right. It becomes important. Of course, structure is important. So there is difference between writing for stage as a stand-up comedian and writing for any other media. Right. Everything is totally different. Definitely. वो medium change होता है, तो उसे सब उसका techniques, timing, सब कुछ change करना पड़ता है. You have to adapt that medium or adapt the style of the medium. Amit. Yes, yes, Manan bhai. Amit, so sorry. Maheep sir, so sorry. I'll join you back in 20 minutes. कोशिश कीजिए कि हम ऑडियंस को ज्यादा वक्त दे.
I'll try to join as early as possible. मैं दूसरा live खत्म करके वापस आता हूँ. Sure, sure. See you in the climax. So sorry about this, guys. So sorry. No props. No props at all. Okay. Right. We'll go to Suraj bhai. Suraj Baraliya. So, Suraj bhai, currently where are you? Like, you are not in Ahmedabad. You are in Maharashtra somewhere. Yeah. Where are you exactly? मैं नांदुरा में हूँ. यहाँ पे नागपुर के साइड में है अपना बुलढाणा डिस्ट्रिक्ट. वहाँ पे गांव है नांदुरा. राइट. एंड एज सूरज भाई इज अ स्टैंड अप कॉमेडियन एज वेल एंड राइटर फॉर कपल ऑफ वेब सीरीज एंड स्केच कॉमेडी वीडियोस इज एज वेल एंड ही इज इनटू मच ऑफ द राइटिंग प्रोजेक्ट्स. सो आपको एक बेसिक मैं पूछू अबाउट द साइंस ऑफ स्टैंड अप. लाइक जो टेक्निक्स जो चीजें हम स्टैंड अप कॉमेडी के लिए जो टेक्निक्स या जो राइटिंग के पॉइंट्स हम लोग ध्यान में रखते हैं जैसे कि हम वर्कशॉप में समझते हैं वैसे तो डज दैट अप्लाई टू एनी ऑफ द ह्यूमर फॉर्मेट या आपने जितना एक्सपीरियंस किया है क्योंकि आप ज्यादा टेक्निक से ज्यादा वो एक फॉर्मेट में एक फ्लो में लिखने वाले राइटर हैं तो जो स्टैंड अप की टेक्निक्स है क्या वो आपको दूसरे फॉर्मेट्स में भी उतनी ही यूजफुल लगती है लाइक राइटिंग कॉमेडी इन एनी जॉनर इज लाइक समवेयर सेम ऐसा आपको लगता है कि हर एक चीज का प्रोसेस अलग है फॉर यू. नहीं जैसे कि अभी हमने बताया कि टेक्निक डिफरेंट हो सकती है. जैसे एक वेब सीरीज के लिए हम लिखो तो और एक स्टैंड अप के लिए लिखो तो जैसे स्टैंड अप में हम लोग कॉल बैक यूज करते हैं ट्राई करते कि ज्यादा ज्यादा कॉल बैक आए आफ्टर पंचेस आए तो ये जो थोड़े थोड़े पंचेस ये जो टेक्निक है ये स्टैंड अप के लिए यूज होगी. ये हम वेब सीरीज में शायद ना भी हो मगर हाँ मैं एक राइटिंग का जो प्रोसेस है वो मैं फिक्स रखता हूँ मेरा टॉप डिसाइड करना है टॉपिक के बाद मुझे ये करना है पॉइंट्स लिखना है पॉइंट्स के बाद में मेरे को इसका ये डिटेल लेना है उसके बाद में मेरे को ये लेना है स्टोरी बनाना है उसका तो एक प्रोसेस फिक्स होता है फॉर मी एज अ राइटिंग. बाकी टेक्निक जो मीडियम चेंज होता है जैसे महित सर ने बोला मीडियम चेंज हो जाएगा तो टेक्निक चेंज हो जाएगी कहीं ना कहीं. राइट. And to Om Bhai. Om Bhai is into a bit of comedy performing and also into the organizing or into the commerce part of the stand-up comedy as well. So according to Om Bhai, like does the commercial aspects also matter? Commercial aspects se mera matlab ye hai ki does the production, does the level of the show, scale of the show, level of the show se zyada language sahi ye rahega ki scale of the show. Ye sari cheeze bhi matter karti hai into impact on the audience ki. Content होता है आपके हिसाब से वो हम सब मानते हैं कि content is content always but the scale of the show the production of the show does that impact onto the final outcome of the stand up as well. Yes it does because जिस तरीके से अपने show को promote करते हैं या जिस तरीके because एक show वो है जो एक artist ने पूरा लिख के एक अपना पूरा life उसमें डाल के या एक एक theme पे जो उसने लिखा है बट जो प्रमोशन है जो इम्पैक्ट अपने को ऑडियंस को दिखा के उनको बुलाना है या फिर जिस तरीके से उसको मार्केट में दिखाया जाता है कि एग्जैक्टली वही मतलब इट्स अगेन लाइक परफॉर्मेंस के जो तुम बोलने वाले हो जो तुम अपने एक्ट में बताने वाले हो वही मैसेज भी एक एक लाइन में ऑडियंस को कन्वे हो जाना चाहिए. सो इफ ऑडियंस कैन अंडरस्टैंड द आइडिया ऑफ अ शो इन वन लाइन इट्स वेरी इजी टू फील कनेक्टेड एंड दे विल मोस्ट प्रोबेबली बाय द टिकट्स एंड कम टू द शो. Right. And also, right. there's always an incentive to the audience also and to performer also because performer ko bhi achha lagega jab wo idea connect karke jab public aa rahi hai aur wo show dekhne aa raha hai. So it's matlab wo connection it's pehle se wo built up hi hai. So it's very effective way to do these kind of things and mostly everyone is doing it. Abhi jiske bhi YouTube pe bhi agar apne dekhe jiske bhi videos aa rahe hain to wo apne ek सेट के हिसाब से वो उनका थंबनेल डिजाइन होता है या उनका वीडियो का एडिटिंग होता है. अपने यहाँ पे भी अगर शोज जो होते हैं अहमदाबाद में के गुजरात में या कहीं पे भी तो उनका जो बैनर होता है वो पूरे आइडियोलॉजी को ध्यान में रख के डिलीवर किया जाता है कि ये पूरे सेट का या पूरे शो का थीम क्या है. Right. So coming from that, like let's open a discussion. अब यहाँ पे मैं कुछ points अपन discuss करते हैं जो आप सब एक दूसरे के साथ चर्चा के फॉर्मेट में इसको हम कंटिन्यू करते हैं सेशन को. सो व्हाट आर द अदर इम्पैक्ट्स लाइक जैसे मैंने ओम असनानी से ये पूछा ओम भाई से ये पूछा कि डज द स्केल ऑफ द शो द प्रोडक्शन मैटर्स इनटू द रिस्पांस ऑफ द स्टैंड अप परफॉर्मेंस आउटपुट ऑफ द स्टैंड अप परफॉर्मेंस. वैसे और क्या क्या चीजें हैं जो मैटर करती है. कुछ बेसिक चीजें तो हमें पता है कि ऑब्वियसली लाइक लोगों का और आर्टिस्ट का कनेक्शन उन दोनों का बैकग्राउंड मैटर करता है या कंटेंट तो सबसे बड़ी चीज है ही. वॉट एल्स आर दी चीजें या वॉट एल्स आर दी एलिमेंट्स
which impacts into the outcome of a stand-up comedy performance? Kya cheeze aisi hai jiski wajah se wo impact change ho sakta hai other than content and performer? Can I say something? Yeah, sure, Maheep ji. So, Amit, the thing is ki when we started the first batch, if I can call it, of stand-up comedians from Delhi, right. Like Amit Tandon and Meeti and Abhijit Anguli and Zakir and myself, the first batch right. of stand-up comedy, we had nothing. We were very happy to perform anywhere. And we have performed right. for four people. We have performed for... And 40 people was the biggest audience. We used right. to be thrilled that 40 log aa gaya yaar, 50 log aa gaya yaar. So we were very happy. And nobody gave any heat to the design of the poster or the presentation of the show or the name of the show. But as and when the scale of things started getting up and it became huge. So these things came into matter. And when newspaper approached us, we want to write about your show, or write about you. So we became very conscious. Yaar, mera aisa wala photo lagana. Mera ye wala photo mat lagana. None of us had any photo shoots. None of us had any special pictures to give right. to press or anything like that. So posters were not that important. So in the beginning, the content was the king, really the king. And gradually, as in how these things became very commercial and money got involved, so everybody was so conscious about ke yaar poster mein mera photo chhota hai, uska photo bada hai. और ये कलर ठीक नहीं है ये ऐसा ठीक नहीं है नेम बिकेम वेरी बिग दैट द नेम ऑफ द शो शुड बी लाइक दैट देन ग्रेजुअली एवरीबॉडी हैड देयर ओन स्पेशल्स सो द नेम ऑफ द स्पेशल और नेम ऑफ द वन आवर स्पेशल वाज वेरी द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इट बिकेम वेरी इंपॉर्टेंट थिंग सो प्रेजेंटेशन ऑफ वन पर्टिकुलर शो और वन पर्टिकुलर कॉमेडियन बिकेम वेरी very very important at later stage when it became very commercial when money was involved when people started giving us money then it became very important for us that how we are being projected so it became gradually important but in the beginning it was not and of course now everything matters how this thing is being projected at in social media and how it is being detected in we recently organized Khushwant Singh literature humor festival in Delhi it was a huge three-day festival so we hired PR agencies we hired social media experts we hired so many people just to design the festival how it will look how will the poster work how will the bigger poster work how will the presentation to the sponsor sponsors so everything becomes important the presentation is very important as far right. as commercial aspect is concerned right so other than the scale of the show the way the show is getting presented to the audience also matters which include the promotional strategies the poster of the show titling of the show the setup of the show these also are the things which became important nowadays Money becomes important. You, you go to a sponsor and ask for 5 lakh rupees. And, that's also like a very valid thing prepared. To ask. Yeah, you have to have that kind of presentation that, okay, so this is happening. This is the packaging. This is how these many artists are coming. These many right. stand-up comedians are coming. So you have to be prepared for that. You have to be very, very precise, very, very effective in your presentation. So from point zero to the execution of the show, this thing becomes very important in right. a commercial setting. Yes. True that. Suraj Bhai, do you have anything to add, like on the art side of the stand up? Like what are the things that matters, or what are the things that creates an impact? क्या चीजें ऐसी हैं जो content के अलावा
which can create a different impact. मेरे ख्याल से एक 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 मेरे ख्याल से human tendency हमारी कि कहीं ना कि हम किसी से भी प्रभावित शायद हम उसके काम से थे. स्टार्टिंग में हम उसका कुछ छोटी सी क्लिप देखते या कुछ देखते हम उसके कंटेंट से प्रभावित होते हैं, मगर धीरे धीरे क्या होता है कि हम उसका काम भूल के उससे प्रभावित हो जाते हैं. तो ये जो है ना अभी चेहरा बहुत मैटर करने लग गया है कि शायद एक आधा ऐसा बोले कि भाई मैं एक ट्रायल शो कर रहा हूँ, और एक दूसरा ही कॉमेडियन बोले कि जो भी शायद उसका अच्छा है मगर वो बोले कि भाई मैं एक फुल प्लेज जो मैंने बहुत जगह ट्राई किया बहुत सक्सेसफुल है, लेकिन वो पब्लिक का चेहरे के पीछे कहीं ना कहीं पागल है काम से ज्यादा. और गलत चीज यही है कि शायद वो काम से प्रभावित होकर चेहरे की तरफ डाइवर्ट हो जाती है. वो उसको isn't that valid as well, like because वो चेहरा उसने पॉपुलर किया है अपना, उसके पीछे भी उस आदमी की बहुत सारी मेहनत है, तो isn't that valid as well? नहीं, फिर और do you think the audience should be very very like creatively judgmental that yes the let's look into the content what this guy is giving us. नहीं, ऑडियंस मेरे को नहीं लगता कि शायद इतना वो पैसा दे रही है, तो मेरे ख्याल से उसको बहुत क्लियर है कि भाई मेरे को मजा चाहिए. वो इतना क्रिएटिवली जजमेंट नहीं करेगा, उसके जो मन में आएगा वो तुरंत जज कर देगा हाँ ये अच्छा है ये खराब है. मगर एक क्या होता है ना अमित भाई के, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं अमित भाई के मैंने बहुत सारे शोज देखे, तो एक आध बार अमित भाई समझो बॉम्ब भी गए ना तो मेरे को मजा ही आएगा, क्योंकि वो मेरे को अमित भाई अच्छे लगने लगे अभी. ये बात हो रही है. राइट. I think he is right. Yeah, I sure. think he is right, because these days, in my experience, people are not coming for comedy. They are coming to the shows for the comedian. We announced Zakir's show in our festival. So nobody was interested in the content. Hey, Zakir bhai aa rahe hai. Ticket le lo pehle. Right. Yeah, pehle ticket le lo. We were sold out. It was sold out within like 7 days. True. And it was such a huge thing. But they are not coming there to listen to what he's saying. Right. Maheep ji, do you also think that becomes a responsibility on an artist when jab aapka naam se tickets bik rahe hain and it is getting sold out like several times? Yes. That's a responsibility to an artist as well, na? Agar us tarike se bhi dekha jaye to. पर अगर हम स्केलिंग देखें तो जिस लेवल पे जाकिर है, अभिषेक उपमन्यु है और अभी बस्ती आ गया या अभी टंडन है, जिस स्केल पे ये आर्टिस्ट काम करते ना, तो अगर वो पूरा का पूरा वर्ड बाय वर्ड सेम सेट भी कर देंगे ना, इवन देन पीपल विल बी हैप्पी. इट्स लाइक पहले क्या होता था कि अरे ये जोक तो सुन लिया, हाँ. अभी कुछ नया लाओ. अभी ये हो रहा है अभी ये हो रहा है कि वो किशोर कुमार वाला के यार वो वाला सॉन्ग दोबारा सुनेगा, मजा आएगा. अभी वो लेवल पे पहुंच गए. कुछ हद तक क्रिएटिव भी है कि वो वही पुराना सेट सुना रहे जो लोग सुनना चाहते हैं, लेकिन ही इज एडिंग अ बिट इनटू इट, थोड़ा सा ऐड करके सुनाता हूँ तो मुझे भी मजा आएगा, मुझे भी लगेगा कि अगर हाँ, क्योंकि जो स्टैंड अप कॉमेडियंस है मेरे एक्सपीरियंस में बहुत ज्यादा ब्रेनी लोग होते हैं, वो अपने ही कंटेंट से बहुत जल्दी बोर हो जाते हैं. राइट. और अगर वो जोक नहीं चेंज करेंगे तो उसका डिलीवरी चेंज करेंगे, उसका सीक्वेंस चेंज करेंगे, कुछ तो ऐसा करेंगे, क्योंकि वो अगर वो नहीं करेंगे तो वो खुद भी पागल हो जाएंगे. अगर मेरे को लगता है कि अगर कोई आदमी पूरे एक साल तक एक ही सेट को एक ही तरीके से बोल सकता है तो मतलब वो बहुत कुछ बन सकता, पैसा बना सकता है बहुत अच्छा, कॉर्पोरेट में बहुत अच्छा पैसा बनाएगा, पर एज एन आर्टिस्ट ग्रो नहीं कर पाएगा. आर्टिस्ट जब तक अपने ही कंटेंट को चैलेंज नहीं करेगा तब तक वो उसी लूप में है, उसी लूप में है तब तक वो. वन मोर थिंग व्हिच आई वुड लाइक टू लाइक कीप इन फ्रंट ऑफ द पैनल, इसकी कमर्शियल एस्पेक्ट को थोड़ा सा साइड में रख के भी अगर हम देखें तो एक होता है कि चलो ये कमर्शियली कुछ करना पड़े, जैसे कि महीप जी ने बात किया कि इफ यू आर आस्किंग फॉर 5 लाख रुपीज स्पॉन्सरशिप यू नीड टू डू द प्रॉपर मार्केटिंग स्टफ बिकॉज दैट पर्सन डिजर्व्स इट. दैट्स अ वेरी वैलिड आर्ग्यूमेंट और दैट्स अ वेरी वैलिड आस्क. बट इसको कमर्शियल को थोड़ा साइड में रख के भी हम सोचे तो एक होता है ना कि वो आर्टिस्ट अच्छा कंटेंट परफॉर्म कर रहा है विच इज यूजफुल टू द ह्यूमर इंडस्ट्री विच इज ह्यूमर, प्योर ह्यूमर. और दूसरा होता है कि वो एक ताली बजवाने के लिए, हूटिंग के लिए हम कुछ प्रकार का ह्यूमर करते हैं
कि हमको पता है कि इसमें बात कुछ ज्यादा बड़ी नहीं है, लेकिन मैं इस तरह का कुछ बोलूंगा तो पीपल विल बी वो हूटिंग आएगी, तालियां बजेंगी. तो कहीं ना कहीं वो दो चार बार या दस बार हम सुन लेते हैं, उसके बाद एज ए कॉमेडियन भी फील लाइक कि यार ये करते हैं ज्यादा, उसका भी एक नशा होता है. तो वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा प्योर कंटेंट से दूर ले जाता है, ऐसा लगता है आपको? लाइक वो जो एक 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 बात है कि वो फनी मैन सेइंग थिंग्स एंड मैन सेइंग फनी थिंग्स. तो जब हम फनी मैन सेइंग थिंग्स पे आ जाते हैं कि अब मैं कुछ भी कर रहा हूं तो वो पब्लिक थोड़ी चिल्ला रही है, तो कहीं ना कहीं वो आर्टिस्ट धीरे धीरे अपनी क्रिएटिविटी या यूनिकनेस से दूर होता जा रहा है कि अब यही करता हूं ना फिर मैं, यार लोगों को मजा आ रहा है तो व्हाई नॉट. डू यू थिंक ऐसा होता है? ओम भाई, वुड यू लाइक टू ऐड समथिंग हियर? हाँ, इट डेफिनेटली, मतलब आज के टाइम पे तो देर आर मेनी पीपल हु थिंक इट इज लाइक दैट. एंड बहुत लोग ऐसे भी हैं जो काम ही इसीलिए करते हैं क्योंकि वो अपना एक सेल्फ सस्टेन कर पाए, और वो हर रोज कुछ ना कुछ नया कर रहे हैं, कुछ करके अपना कंटेंट इवॉल्व करने का ट्राई कर रहे हैं. बिकॉज व्हेन यू आर एट अ सर्टेन पोजीशन, जब तुमको देख के लोग आ रहे हैं, right. तो जैसा कि आपने पहले मेंशन किया एंड के वो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है, एंड वो रिस्पॉन्सिबिलिटी पे डिलीवर करना अभी वो एक इंडिविजुअल का पर्सपेक्टिव है. बट स्टिल जितने भी लोग, जैसे जाकिर जी का नाम लिया या उपन्यु का नाम लिया, तो वो सारे अभी भी अपने उसी ट्रैक पे हैं, वो कोई भी स्टक नहीं हो गया. मतलब अगर आप एक जैसे फनी मैन सिंग थिंग इज स्टिल अ वेरी राइट आइडियोलॉजी, बट स्टिल यू नीड टू जस्टिफाई कि तुम जो कर रहे हो वो एक्चुअली तुमको क्रिएटिव वे में भी इफेक्ट कर रहा है कि नहीं. इफेक्ट कर रहा है, राइट. नहीं तो वो मतलब या तो अगर ऐसा है तो वो दिख जाता है कि इंसान कहीं पे अटका हुआ है. वो एक ही जगह पे एक ही चीज में वो अटका हुआ है. अगर पहले आप सेम चीज कर रहे हो लेकिन आप ग्रो कर रहे हो, अपना स्टाइल बेटर कर रहे हो, तो वो दिखता है कि a person is growing and doing stuff to improve himself. Suraj bhai, would like to ask you here, like as a writer slash as a comedian, like as both, do you always think ki comedy mein wo hasne wali baat to chahiye? Ab log hasne aaye hain, hum hasane aaye hain, ye to bada simple sa funda hai ki it should be funny, कंटेंट है फनी होना चाहिए. पर डू यू थिंक वो पर्सनल ओपिनियन के अंदर ऐड होगा तो वो ज्यादा अच्छा रहेगा? कॉमेडी इज बेस्ड ऑन द पर्सनल ओपिनियन, दैट आल्सो आई एग्री, बट लाइक वो होना ही चाहिए. डू यू फाइंड इट अ मैंडेटरी थिंग कि सिर्फ ये बात फनी है, मेरे दिमाग से निकली है और लोगों को भी मजा आ रहा है तो वाई नॉट, कि यार मैं थोड़ा सा अपना पॉइंट ऑफ व्यू डालू, मैं कुछ बताना चाहता हूँ, वो मैं कुछ बताना चाहता हूँ वाला पार्ट डू यू थिंक इज मोर इम्पोर्टेंट? वो मेरे ख्याल से मोर इम्पोर्टेंट है, क्योंकि क्या है ना कि उसमें लोगों से ज्यादा आपको खुद को ज्यादा मजा आएगा एज ए आर्टिस्ट. और ये स्टैंड अप कॉमेडी, अमित भाई, एक ऐसा आर्ट है. जनरली मैं इसके पहले स्टैंड अप कॉमेडी से पहले मैं थिएटर करता था. तो थिएटर में क्या है कि आप एक एक इमोशन डालो, आपको समझो आप आपका दुख है तो आप वो दुख बताओ, लोग दुखी होंगे. आप अगर सुख हो, आप सुखी हो तो लोग सुखी होंगे आपके बात से. मगर स्टैंड अप कॉमेडी की एक खासियत क्या है, आप 50 इमोशन के इनपुट डालो, आखिरी में आउटपुट जो है वो तो कॉमेडी ही निकलना चाहिए. कि आप आपकी ट्रेजेडी बता रहे हो, क्या आप दुखी हो, आप बता रहे हो आप सुखी हो, आखिरी में आउटपुट तो हम एज अ स्टैंड अप कॉमेडियन सब एक ही चाहते हैं कि आउटपुट एक ही निकले, पब्लिक हंसनी चाहिए. राइट, तो बस मेरे ख्याल से अगर वो हमारे को मजा आएगा लोगों से ज्यादा कि हाँ मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है, और वही पॉइंट ऑफ व्यू देखने में लोगों को मजा आएगा. क्योंकि फिर वो जनरल पॉइंट ऑफ व्यू की बात कर रहे तो वो तो फिर जनरल न्यूज पेपर में रोज आ रहे हैं. And also, Maheep ji, please correct me if I'm wrong. We need to start from what they want to hear to getting to what you want to say if you want to get them in your world. अगर आप उनके ग्रुप में जाके अपने पास नहीं लाओगे तो कभी वो अंडरस्टैंडिंग क्रिएट ही नहीं होगा. आप पहले से ही आउटसाइडर लगोगे भले आप 50 लोगों के बीच बैठे हो. बिल्कुल एकदम ठीक बात है. सबसे पहली बात, जैसे जब भी कोई बच्चे लोग मेरे पास आते हैं कि हमको स्टैंड-अप कॉमेडी बनना है, तो मैं उनसे एक सवाल पूछता हूँ कि तुमको कॉमेडी से क्या चाहिए, क्यों बनना चाहते हो स्टैंड अप कॉमेडियन. बहुत सारे यंगस्टर्स हैं जो इसलिए बनना चाहते हैं क्योंकि मेरे को तो जाकिर बनना है, मेरे को पिस्वा बनना है, मेरे को कैनी सेबेस्टियन बनना है ना, वो मेरे को कानन किन बनना है. वो एकदम से देखते हैं कि अरे एकदम ये तो यार एकदम बढ़िया बन गए, एक तो बहुत बढ़िया हीरो टाइप बन गए, ग्लैमरस बन गए. तो उनको मेहनत तो पता नहीं है कि पीछे जो 10 साल की मेहनत है वो नहीं मालूम. पर वो एकदम से ऐसे आ जाते हैं. तो मैं उनसे हमेशा पूछता हूँ कि तुमको क्या चाहिए. बहुत कम जो नए कॉमेडियंस आ रहे हैं अभी, उनके पास एक पॉइंट ऑफ व्यू है, एक उनका यूनिक ऑब्जर्वेशन है, उनका एक अलग एंगल है. तो अगर आपके पास वो नहीं है
तो मेरे ख्याल से आपको स्टैंड अप कॉमेडी नहीं करना चाहिए, कुछ और धंधा करना चाहिए. स्टैंड अप कॉमेडी करना है अगर और आपके पास एक पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है अपना, एक अपना अलग ऑब्जर्वेशन नहीं है, हाँ आपको थोड़ा लंबा टाइम लग सकता है क्योंकि हो सकता है आपका पॉइंट ऑफ व्यू बहुत ज्यादा लोगों की समझ में नहीं आए, अलग हो, तो आपको अपना ऑडियंस गेन करने में थोड़ा लंबा टाइम लग सकता है. और अगर ऑडियंस गेन करने के लिए अपने अपना पॉइंट ऑफ व्यू बदल दिया कि यार सब लोग एयरपोर्ट का जोक कर रहे हैं, मैं भी एयरपोर्ट पे एक जोक लिखता हूँ, ठीक है, वो गलत रास्ता है. हाँ हाँ, कुछ भी मतलब वो मतलब इतना 25-25 लड़का लोग आता है. हमारे ओपन माइक में और कोई बहुत कम होता है, यूनिक पॉइंट ऑफ व्यू होता है, ये कोई बुरी बात नहीं है कि अगर आप एयरपोर्ट पे जो क्लिक रहे हैं तो ठीक है, वो आपका ऑब्जर्वेशन है और वो आपकी वॉइस नहीं बन सकता. Until unless you have observed something extraordinary, इतना कोई अजीब सा चीज बोल दिया. And if you have an observation which is unique, you can do an airport joke or an engineer joke. You can. There is no problem in that. It's a good beginning. You have to be, but you have to have that voice or you have to retain that voice. अगर वो उसको छोड़ देंगे आप, तो हो सकता है कि आपको commercial success मिल जाए बहुत जल्दी. Right. पर आपका जो यूनिक वॉइस है जिससे हम स्टार्ट किए थे ये बात, तो वो शायद आपका लॉस हो जाएगा. जो आप एक्चुअल में कहना चाहते थे, जो एक्चुअल में यू वांटेड टू यूज स्टैंड अप कॉमेडी टू कन्वे योर पॉलिटिकल थॉट्स या कुछ ऐसा कोई चीज है जो आपके बहुत नजदीक है, जिसको आप ऑब्जर्व करते हो, जैसे सोशल इंटरेक्शंस हैं, रिलेशनशिप्स हैं, लव है, कुछ भी है, तो वो जो चीज आप कहना चाहते थे वो नहीं कह रहे हो, उसकी जगह कुछ और कह रहे हो, क्योंकि अमित टंडन भाई जो है वो बहुत क्लीन कॉमेडी करते हैं, या प्रदीप कुमार चेन्नई में बहुत क्लीन कॉमेडी करते हैं, तो बहुत पैसा कमाते हैं, तो उनको देख के मैं ऐसा कॉमेडी नहीं करने लग जाऊंगा. मैं खड़ा होके पहले ही यही बोलूंगा कि एवरीबडी विल डाई. मेरा जोक यहीं से शुरू होता है, एवरीबडी डाइज, यू डाई. And of course, nobody who are celebrating their wedding anniversary will call me. that is a thing I have to keep it. Right. So I would rather retain my voice than get commercial success. But there is nothing wrong in succeeding commercially. Yeah. And individually, that is also the goal. Because, like, art, science, and commerce of stand-up, we have kept. So, we can have the commercial goal out of the comedy field. कि चलो इससे पैसा भी कमाना है, इसको करियर भी बनाना है. That should be there. Why not? There is a scientific goal कि ultimate purpose ये मैं जो techniques वगैरह use कर रहा हूँ, मैं कुछ कर रहा हूँ practice. Ultimate scientific purpose is to make them laugh. ये तो है ही. तो commercial purpose भी है, scientific purpose भी है कि हंसाना है. पर वो जो art purpose है वो जब तक नहीं पता चलता खुद को, तब तक वो थोड़ा सा clueless लगता है. वो आर्ट पर्पस कैंट बी वेरी सेल्फिश, लाइक मेरे को जाकिर खान बनना है या मेरे को अभिषेक उपमन्यू बनना है. व्हाई एम आई इनटू द कॉमेडी इंडस्ट्री इज अ वेरी वेरी बिग क्वेश्चन, व्हिच जब उसका आंसर मिलता है तब शायद अपना एक्चुअल जर्नी शुरू होता है. यू हैव टू क्वेश्चन योरसेल्फ कि आपको कॉमेडी करके ही पैसा क्यों कमाना है, कुछ और करके क्यों, ठीक है, क्योंकि अल्टीमेटली अगर आप उसको बिजनेस की तरह ही करने लग जाओगे तो अपने पापा के बिजनेस में थोड़ा हाथ क्यों है, अच्छा रहेगा, है ना. तो यू हैव टू हैव अ सर्टेन कि हाँ मैं ये काम कर रहा हूँ तो इसमें कुछ अलग है, इसमें कुछ अलग करना पड़ेगा, तभी मेरा यूनिक वॉइस आएगा, है ना. तो अब जाकिर और मैं ऑलमोस्ट पैरेलल चल रहे हैं, मतलब वो एक अलग लेवल पे चल रहा है, मैं एक बहुत ही अलग लेवल पे चल रहा हूँ, पर हम पैरेलल है. तो आई हैव सीन हिज जर्नी व्हेन ही वाज प्रोड्यूसिंग शोज इन रेडियो, वो फीवर में काम करता था, तो जो उसका स्ट्रगल था कि यार आधे घंटे की छुट्टी मिलता है तो एक ओपन माइक करके आ जाता हूँ. उस टाइम पे भी ही हैड अ वॉइस. उस टाइम पे प्रॉबेबली उसको ये नहीं पता था कि मैं इतना बड़े लेवल पे जाने की कोशिश कर रहा हूँ या मैं कॉमेडी में कुछ यूनिक लाने की कोशिश कर रहा हूँ. उस टाइम भी वो स्टोरी टेलिंग ही कर रहा था.
बिगनिंग से ही उसका एक बना हुआ था सेट पैटर्न ट्रू ताकि मेरे को ऐसे ही करना And also, again, just coming to the art side, जो अपने techniques की बात किया, it is very, at the beginning, it's very important to understand the structure and the format of, मतलब जो चीज़ हम करना चाह रहे हैं, क्योंकि that is the very first thing that we want के हमारा message सही तरीके से convey हो. And again, gradually, वही format हमको help करेगा अपना एक flow बनाने में. एंड जब अपना फ्लो बनता जाएगा उसके बाद वो पब्लिक अट्रैक्ट होगा कि हाँ अब इसका कुछ अपना वॉइस एक अपना फ्लो है एंड दैट विल अट्रैक्ट पीपल टुवर्ड्स योर साइड एंड देन यू कैन फोकस ऑन पर्सनल ब्रांडिंग एंड देन जिस तरीके से एक एक ही इंसान को एक शो के लिए जैसे प्रमोट किया जाता है तो फिर आप उस थीम के हिसाब से अपने वॉइस के हिसाब से अपने कैरेक्टर के हिसाब से शोज डिजाइन करके या थीम करके कर सकते हो सो दैट इज आई थिंक बेसिक वेरी बेसिक स्टेप which helps in the very long term to retain your voice as well and to understand what exactly we are trying to say in a right way. Right. And overnight success is one of the myths. ऐसे बहुत सारे myths हैं जो aspiring comedians को होते हैं या वो बहुत बहुत दूर से दिखते हैं वो चीजें कि यार ये comedian दो साल पहले कहीं नहीं दिख रहा था हर जगह दिख रहा है पर actually उसके पीछे की कितने साल की मेहनत है बड़ा छोटा सा process है अगर हम उसे और ज्यादा जानने की कोशिश करें पर इसमें वही है कि एक आदमी अगर सिर्फ इन्फ्लुएंस हुआ है किसी कॉमेडियन से या कॉमेडी इंडस्ट्री से ओवरऑल तो शायद वो जर्नी में नहीं वो सिर्फ आउटकम को देखेगा पर इफ आई एम इंस्पायर्ड बाय जाकिर खान और महीप सिंह जी और ओम असनानी और सूरज बरालिया देन आई वुड आल्सो लुक फॉरवर्ड टू द जर्नी द पर्टिकुलर पर्सन हैड कि किस तरह से सिर्फ इसीलिए नहीं कि उनका स्ट्रगल क्या था पर किस तरह से ये आगे आए हैं व्हाट काइंड ऑफ शोज ही हैव डन How he had become like this particular stage pe. So, ye sari cheeze dekhne ke liye, wo ek look back karne ke liye bhi, I need to be very inspired rather than being influenced. Right. But that is, I guess, it is again the same thing, jaise apne audience ke baare mein baat kiya ke tumko unke life mein jaake, unki baat karke fir apne pe lana padega. So, it is again the same thing ke first, you need to... observe के क्या हो रहा है थोड़ा फिर अपना create करके space and then you get to them and then you develop yourself in a nice way. And like from the Om Bhai's point, Suraj Bhai and Maheep Ji, what do you think about this कि दो तरीके के jokes होते हैं जैसे मैंने अभी previous question में भी mention किया था लेकिन उसको अलग perspective से समझे शायद discuss करें हम लोग कि दो तरीके के jokes होते हैं कि एक जो जिसमें कहा जाना चाहिए जो लिखते लिखते time पे अपने को जो सूझा था कि हाँ ये कुछ अच्छा बना ये this should be on stage और दूसरा एक तरीका एक फॉर्मेट अपने को पता है तो इज इट ओके लाइक हम सबको पता है कि अपने यूनिक स्टाइल के साथ जाएंगे तो वो लॉन्गर टर्म में बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है बट इज इट ओके टू स्टार्ट विद कपल ऑफ जोक्स व्हिच दे वुड लाइक टू हियर और व्हिच यू थिंक दैट दिस इज गोइंग टू बी फनी दिस इज गोइंग टू वर्क फॉर श्योर तो जब तक अपना खुद का स्टाइल हम फाइंड आउट नहीं करते तब तक इज इट ओके टू गो ऑन दोस काइंड ऑफ टॉपिक्स व्हिच पीपल आर जनरली लाफिंग ऑन टॉपिक्स मेरे ख्याल से जैसे भी हमारा इससे पहले भी बात हुआ कि टॉपिक तो बहुत जनरल है हम लोग उसकी बात नहीं कर सकते कि शायद ऐसा हो Why not? और हमने ये भी बात किया है कि एक टॉपिक से शायद लोग बात करें तो कंप्लीट डिफरेंट पर्सपेक्टिव निकल सकता है कंप्लीट डिफरेंट ऑब्जर्वेशन निकल सकता है उनका मगर कहीं ना कहीं शायद ये जो है ना स्टाइल हमारे को जैसे महित सर ने बोला कि आज जाकिर भाई की उन्होंने बात करी कि बहुत एक यूनिक स्टाइल जो है ना सर हमारे को हमारे में होती है शायद वो पता नहीं होता है हमारे को और वो कहीं ना कहीं निकल नहीं चाहिए वो अगर आज हम लोग एक ओपन माइक कर रहे हैं या हम वो है ना वो हम चार दोस्तों में बैठते हैं वहीं से वो स्टाइल निकलती है तो शायद मेरे को हाँ वो ये मेरी स्टाइल है ये ढूंढने में टाइम लगे मगर वो स्टाइल होती नहीं है ऐसा मेरे को नहीं हो सकता ऑब्वियसली Right. Bilkul. Maheep ji, you want to add something here? Or if any point or any question that you would like to ask each other or if you would like to point out something which we can discuss more about this? Yeah, Rohi, just say, can you hear me? Yeah, we can. Yeah. So, again, the same thing, ke, abhi market itna bada ho gaya, ke, har ek ke liye jagah hai. Right. Theek hai na? कामरा के लिए भी जगह है संजय रजौरा के लिए भी जगह है वरुण ग्रोवर के लिए भी जगह है अभय टंडन के लिए भी जगह है और कैनी सेबेस्टियन और अभिष मैथ्यू के लिए भी जगह है ठीक है ना हर एक का मार्केट है आप ये नहीं बोल सकते आज की डेट में पहले था ये पहले ये था
कि अरे यार ये वाला आजकल ये वाला इस तरह का जोक्स चाहती है ऑडियंस, अभी तो शादी ब्याह पे जोक करना पड़ेगा. वी हैव हैड एक्सपीरियंसेस लाइक के लोगों ने हमको अपने पर्सनल किसी फंक्शन में बुलाया तो वी वर टेकन अबैक के अभी यहाँ पे क्या करेंगे, इधर तो सब अंकल आंटी बैठे हैं और बच्चे भाग रहे हैं तो अभी इधर क्या बोलेंगे. इधर को अपने दिमाग में एलिमिनेट करते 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 40 मिनट का 15 मिनट जाता है. हाँ, तो हमारे पास तो कोई रेफरेंस भी नहीं था जब हम स्टार्ट किए, तो हमारे पास कोई यूट्यूब नहीं था, कुछ नहीं था. नहीं हम ये जॉर्ज कार्लिन देखे, ना हम बिलबर्ग देखे, ना हम बिल हिक्स देखे, कुछ भी नहीं देखे. ठीक है, जो हमारा ट्रायल एंड रन था, हमारा जो जो चल गया वो चल गया, जो नहीं चला वो नहीं चला. हमारे पास कोई रेफरेंस नहीं था, पॉइंट ऑफ रेफरेंस नहीं था. वो सबका एक वो था कि कई बार ऐसा होता था कि सबके जोक्स ओवरलैप कर जाते थे, पर तब भी सबकी यूनिक वॉइस थी क्योंकि टोटल मिला के 5 लोग थे दिल्ली के सीन में. Right. वो अभी उससे क्या कहां भागेंगे. Right. तो एक दूसरे से ही बैठ के बाद में ओपन माइक के बाद में बैठ के आपस में ही डिस्कस करते थे, फिर अगले ओपन माइक में इससे वही सब करते थे, ट्रायल करते थे. And Maheep ji, it is also helpful, like जैसे जिस तरह से सीन जितना बड़ा ग्रो हो रहा है, जैसे वो एक वर्ड हम यूज करते हैं कि कंपटीशन जितना बढ़ रहा है, तो मेरे हिसाब से उतना इसका पॉजिटिव साइड ये भी है कि यू हैव अ लॉट ऑफ थिंग्स टू लाइक हैव अ पॉइंट ऑफ रेफरेंस जो पहले नहीं मिलता था शायद कमेडियंस को, जैसा आप बता रहे हैं कि अब हमें पता है कि क्या चीजें ये वो आदमी इस स्टाइल में इस जगह पे इस तरह के जोक कर रहा है, इट इज वर्किंग और नॉट वर्किंग, वी कैन हैव अ रेफरेंस. तो ट्रायल एंड एरर थोड़े बचते हैं, थोड़ा कम होता है ट्रायल एंड एरर मुद्दा. देयर इज अ पिटफॉल के जितना आप पॉइंट ऑफ रेफरेंसेस को देखेंगे उतना आप इन्फ्लुएंस भी ज्यादा होंगे, whether you want or not. Right. ठीक है ना, आप जितना ज्यादा दूसरे कमेडियंस को देखेंगे आप इन्फ्लुएंस होंगे, स्पेशली अगर आप बिगिनर हैं तो. Right. आपका एक फेवरेट कमेडियन होगा, ठीक है ना, आपका एक एक सेट ऑफ पीपल होगा जिनके साथ आप उठेंगे बैठेंगे और वो आपके जोक को कहेंगे कि नहीं तेरा जोक ऐसा नहीं था, मेरा जोक ऐसा था, तेरा जोक वैसा था. तो एक उनका पर्टिकुलर एक एक वे बन जाता है. उनका एज क्या है, उनका एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है, उनका इकोनॉमिकल फाइनेंशियल बैकग्राउंड क्या है, एवरीथिंग इन्फ्लुएंसेस योर कॉमेडी. ट्रू, ठीक है ना, हर चीज आप अपने लाइफ के एक्सपीरियंस से उठाएंगे. तो वो चीजें जो है वही अगेन, व्हाट डू यू वांट, आप चाहते क्या हो कॉमेडी से. हाँ, इट ऑल कम्स ऑन द आर्टिस्टिक गोल और द मेन थॉट बिहाइंड स्टार्टिंग द जर्नी. तो अगर बहुत बड़ा सीन हो गया तो प्रोज एंड कॉन्स है, यू गेट इन्फ्लुएंस्ड अ लॉट. राइट. बट एंड देयर इज स्कार्सिटी. अभी इस पे तो जो उसने कर दिया, जितनी लड़ाई आजकल देख रहा हूँ मैं ओपन माइकर्स में कि इसने मेरा जोक चुरा लिया, उसने मेरा ये कर लिया, वो कर लिया. पहले इतना नहीं था क्योंकि सीन छोटा था, सीन छोटा अभी था. बड़ा हो गया. अभी 10 ओपन माइक चल रहे हैं एक टाइम पे. तो ये डिपेंड करता है कि अब आप उसमें क्या चाहते हैं. अगर आप ये चाहते हैं कि आप एकदम से ओवरनाइट सक्सेसफुल हो जाए तो आप ऑनेस्टली इस क्राफ्ट को अपनाना चाहते हैं, अगर आप जस्ट मजे के लिए आए हैं या कुछ शाम को सुना दिया, एक कहीं सुना था वो भी सुना दिया मॉडिफाई करके, वो ठीक तो भी जाता है. हाँ, तो पर वो लोग खुद से ही हट जाते हैं, वो लोग थोड़े दिन बाद भाग जाते हैं. वो कितना करेंगे, वो एक चीज के बाद उसको भी लगेगा कि let's end it, like, इसका कोई मतलब नहीं बन रहा है, क्योंकि वो मतलब है ही नहीं तो अंदा दिखेगा भी नहीं. वो ही मरते रहते बेचारे, वो सोचते रहते कि अब कैसे बैठा करूंगा, इस जोक को दोबारा करके देखता हूँ,
एक दिन में तीन तीन ओपन माइक कर रहे हैं, यहाँ से जाके वहाँ भाग रहे हैं, वहाँ से वहाँ भाग रहे हैं, right. वो कर रहे हैं, वो दिख जाता है, मेहनत नजर आ जाती है, नजर आती है, तो हम लोग स्पॉट कर लेते हैं कि यार ये जो बच्चा है ये बहुत ज्यादा सीरियस है, तो ऑफ कोर्स एंड दैट आल्सो हेल्प्स. अगर इसको एक एक्टिविटी मान रहे हैं तो आप उससे ज्यादा इंडस्ट्री से भी या फील्ड से भी एक्सपर्ट नहीं कर सकते. जैसे कि आपने बोला कि वो मेहनत दिख जाती है, इफ यू आर रियली पैशनेट अबाउट इट, अगर आपको पता है कि इसमें कुछ करना है तो उस हिसाब से आपकी भी मेहनत उसमें दिखेगी, आपको खुद को भी दिखेगी और लोगों को भी. एक और क्वेश्चन यहाँ पे मेरे दिमाग में ये भी आता है, विच आई वुड लाइक टू हैव योर पॉइंट ऑफ व्यू अबाउट, ऑल थ्री ऑफ यू, कि जैसे एक पर्टिकुलर स्टाइल कॉमेडियन जब डेवलप करने की कोशिश करता है, जैसे मैं एक एग्जाम्पल देके आपको बताऊं, तो मेरा एक दोस्त था जो एमपी से था और वो मेरा स्टूडेंट था, मतलब मेरे वहां पे वो कॉमेडी वर्कशॉप में ज्वाइन किया एंड आई ट्रेन्ड हिम फॉर कॉमेडी एंड एट द एंड ऑफ द वर्कशॉप ही वाज लाइक कि सर मेरा जो स्टाइल है वो आपको किसी कॉमेडियन का कॉपी लगता है क्या. एंड इन आंसर टू दैट आई वाज लाइक यू आर 70-80% लाइक जाकिर खान, लाइक वो बोलने के तरीके से लेके 80% तुम जाकिर हो. पर मैंने कहा इट्स ओके, वर्कशॉप में हर बच्चे के साथ हमारे साथ ये होता है कि इसमें से थोड़ा जाकिर निकालना पड़ेगा, उसमें से थोड़ा अभिषेक निकालना पड़ेगा, इनमें से थोड़े महीप सिंह निकालने पड़ेंगे, ये थोड़ा मैंने कहा होता है, पर रेजुअली जब आपको खुद का स्टाइल पता चल जाएगा तब मैंने कहा आपका आपका खुद का स्टाइल आएगा तो ये निकल जाएगा. एंड ही वाज लाइक सर आई एम नॉट एट ऑल अ फैन ऑफ जाकिर खान, मैंने एक वीडियो उनका आज तक नहीं देखा, बोले हाँ उड़ते उड़ते व्हाट्सएप तक एक आधी लिंक आई और देख लिया, ओके मैंने हिंदी कॉमेडी इतना देखा ही नहीं है. वो बोले कि आई एम बेसिकली फ्रॉम साउथ, आई एम लिविंग इन एमपी, तो आई एम मोर इनटू इंग्लिश ह्यूमर, तो मैंने जाकिर खान को इतना देखा ही नहीं, तो हाउ कैन यू से दैट आई एम अ फैन ऑफ जाकिर खान. तो फिर मुझे पता चला कि एक लोकलाइट वो एक जगह की एक्सेंट होती है, और वो जगह की या वो पर्टिकुलर इलाके से अगर एक कॉमेडियन उभर के बाहर आता है तो फिर लगता है कि ये जितने भी इलाके के जो एक्सेंट वो इलाके में जितने भी लोगों की वो सब उसके थोड़े बहुत कॉपी लगते हैं. जैसे कि कोई साउथ इंडियन कॉमेडियन है अगर वो बहुत पॉपुलर हो जाता है और दूसरा उसी शहर का उसी स्टेट का कॉमेडियन पॉपुलर होने की कोशिश करता है तो वो उसका एक्सेंट है, वो किसी की कॉपी नहीं कर रहा है, वो उसका एक्सेंट उसकी स्टाइल है जो वहां का लोकल स्टाइल था, पर हालांकि उस वाले स्टाइल में से एक कॉमेडियन ऑलरेडी इंडिया में बहुत बड़े लेवल पे है तो अब उसे उसका कॉपी माना जाता है, या यार ये स्टाइल तो उसका है, वो एक पैटर्न बन जाता है, ऐसा होता है या ऐसा लगता है? ये स्टाइल से ज्यादा जो कॉमेडियन नए आते हैं वो रिदम कॉपी करते हैं. ओके. स्टैंड अप कॉमेडी में हर एक आर्टिस्ट का डिलीवरी का एक रिदम होता है. ट्रू. मैं पहले ऐसा रिवाइज बनाऊंगा, हाँ. फिर थोड़ा सा उसको ऐसा एक्सेंचुएट करके कुछ और बोलूंगा, हाँ. फिर उसको एक जो रूल ऑफ थ्री होता है फिर और हाँ. थोड़ा हाइपर करके वहां पे ले जाऊंगा और हाँ. फिर पंच मार, ठीक है. तो इट्स लाइक 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3, इट्स लाइक रिदम, इट्स लाइक परकशन इंस्ट्रूमेंट. Right. तो ज्यादातर बच्चे जो हैं वो रिदम को कॉपी कर लेते हैं. अगर वो किसी इलाके से आ रहे हैं तो ऑफ कोर्स उनका तो इनहेरेंटली वैसा ही एक्सेंट है, ठीक है. तो वो अगर वो इंदौर से आ रहा है या भोपाल से आ रहा है तो वो जाकिर को कॉपी नहीं कर रहा, वो जाकिर के डिलीवरी को कॉपी कर रहा है. ओके. हो सकता है उसका स्टोरी बहुत यूनिक हो सकता है उसका जोक बहुत यूनिक हो, पर क्योंकि वो रिदम कॉपी कर कॉन्शियसली भी करता है, अनकॉन्शियसली भी डिलीवरी कॉपी करता है, क्योंकि जाकिर का डिलीवरी जो है वो इट्स लाइक स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस होता है ना, जैसे वो जैसा सोच रहे वैसा बोल रहे या लिख रहे, तो उसका वैसा स्टाइल है. तो उस इलाके से जो भी लड़का आएगा उसका ऑलमोस्ट वैसा ही डिलीवरी सिस्टम होगा, और मुश्किल होता है उसको ब्रेक करना. हाँ, right. उसको ब्रेक करना बहुत मुश्किल होता है. तो आप किसी से इन्फ्लुएंस हो गए, यहाँ पे आपको 6 जीवेशु आलू वालिया मिल जाएंगे दिल्ली के ओपन माइक से, ठीक है, जो उसको गॉड मानते हैं, राइट. और जीवेशु आलू वालिया इज ऑल अबाउट डिलीवरी, राइट, ऑफ कोर्स. बस टू बी वेरी ऑनेस्ट के मतलब वो कोई बहुत बैठ के जोक ऐसा लिखता नहीं है. मैं उसके साथ बहुत बार परफॉर्म किया, ऐसा मैं फ्रस्ट्रेशन में बोलूंगा ना तो बहुत लाभ आएगा. तो वो तो है, लोग रिदम में फंस जाते हैं, right, right. कम and it's tough to break but it is mandatory to break in order to find your own style.
It's not mandatory because it's not something written in law or something. Haan. There is no law against it. But agar aap kar paaye to you will have a unique personality on stage. Right. Aisa koi zaruri bhi nahi hai. Agar logon ko acha lag raha hai, the simple law is ke log hans rahe hain to you are good. अगर आप लोग नहीं हंस रहे हैं तो अभी आप वो तो है अल्टीमेट आउटकम तो वही है कि किस तरीके से हंसाया क्या तरीके से हंसाया द ओनली आउटपुट व्हिच वाज एक्सपेक्टेड वाज लाफिंग इस तरह से होना चाहिए नहीं होना चाहिए पर हंस तो रहे हैं ये तो अल्टीमेट आउटकम तो रहेगा ही आई रिमेम्बर प्रत्युष चौबे वंस आस्क्ड मी व्हेन ही वाज स्टार्टिंग ऑफ कि सर कुछ एक कुछ मेरे को सजेशन होना मेरा कॉमेडी के बारे में तो मैं उसको बोला कि सबसे बढ़िया सजेशन है कि किसी से सजेशन नहीं मांगने का क्योंकि इधर कॉमेडी में एक सजेशन मांगोगे तो चार देंगे वो सुनो बैठ के मैं क्या है ना तो वो चलता है वो यूनिक स्टाइल ढूंढने का इतना ज्यादा कोई करके कुछ तुमको घोल के पिला नहीं देगा right. करना तुमको पड़ेगा ऑडियंस हंस रही है तो हंस रही है राइट और इस सेशन को हम सम अप करने की ओर ले जाए दो तीन मिनट में उससे पहले एक आध आखिरी चीज ये अपन पुट करने की कोशिश करेंगे हालांकि मैं बोलने वाला था कि एनीथिंग यू वांट टू सजेस्ट टू द एस्पायरिंग कॉमेडियंस पर महीप जी ने बड़े अच्छे से उस सवाल के जवाब के पहले ही जवाब दे दिया है कि अब मनन भाई यहाँ पे होते तो वैसे ही एक मंथ का तो चार सजेशन मिल ही जाते हैं यहाँ पे तो ये बड़े नंबर के साथ ये चीज यहाँ पे सर जस्टिफाई हो रही है मैं देख रहा हूँ पर मैं आखिर में ऐसा करना चाहूंगा कि व्हाट इज मोर इम्पोर्टेंट दिस इज द लास्ट क्वेश्चन आई हैव इन माय माइंड व्हिच कैन हेल्प अस टू समराइज दिस व्हाट इज मोर इम्पोर्टेंट इनटू स्टैंड अप कॉमेडी when it comes to commerce jahan pe production show value economics ye sab cheeze hai when it's science ki yahan pe technique writing techniques rules hai and when it's art ki karne ka kya goal hai maqsad hai ye sari cheezon ko mila ke what is more important into the field of stand up comedy main teenon se aapse answer chahunga isme what is more important into stand up making people laugh or raising a point Raising something which you want to say, saying something. तो कहना ज़्यादा important है कुछ ऐसा जो कहना है, जो point है, या फिर humor सबसे ज़्यादा important है. We'll start with you, I guess, Om bhai. I think ये बहुत ज़्यादा levels में divided है मेरे हिसाब से. Because when you are a beginner, the only point you have is to find yourself के तुम्हारा वो voice क्या है, वो personality क्या है, जो लोग understand करके तुमसे connect करेंगे. Right. And once you build up your audience, and then your goal is to make people laugh because they are coming to see you. True. And when you have a certain kind of success where people are following you for yourself, then you have to make a point because then you have a responsibility. There are many things which are happening and which you want to address. So it basically divided into levels where you have to understand what is important at this point of moment. Right. Suraj bhai, what do you have to say about it? What is more important? मेरे हिसाब से कैसा होगा अमित देखिए यहाँ पे ना हर इंसान के लिए ये जो तीन चीज है ना ये पहली बात तो ये तीनों चीज एक अलग चीज चलाती है जैसे हम बोले कि एक आर्ट है वो आर्टिस्ट को चला रही है एक कॉमर्स जो है वो आर्टिस्ट का घर चला रही है और ये जो टेक्निक्स और साइंस है ये हमारी ऑडियंस चला रही है क्योंकि हाँ हम कितने अच्छी डिलीवरी कर रहे हैं कितना अच्छा टेक्निक यूज कर रहे हैं उससे हमारी ऑडियंस चल रही है तो ये मेरे ख्याल से एक आर्टिस्ट के ऊपर इंपॉर्टेंट हो जाता है जैसे बहुत होते हैं कि यार मेरे को अभी पैसा ही कमाना है तो फिर वो उसके लिए वो कॉमर्स है तो फिर उसके लिए वो इंपॉर्टेंट हो गया वो पार्ट तो मेरे ख्याल से ये आर्टिस्ट टू आर्टिस्ट चेंज होगा लेकिन वो एक अगर वो बोले ना कि लॉन्ग टर्म अगर आपको रहना है और आपको कि नहीं मेरा यही चीज है मेरे को तीनों चीज करनी है तो बैलेंस करो जितना हो सके क्योंकि आपका पॉइंट ऑफ व्यू ऑडियंस नहीं करता मेरे ख्याल से आपका पॉइंट ऑफ व्यू ऑडियंस के मन में कहीं ना कहीं वही है कि भाई मैं हंसाना है उसको हंसा तो वो आपका पॉइंट ऑफ व्यू आपके लिए ज्यादा मैटर करता है तो ये तीनों चीज का बैलेंस रखे तो मेरे हिसाब से ज्यादा है अच्छा राइट महीप जी व्हाट डू यू थिंक अबाउट दिस लाइक व्हाट इज मोर इम्पोर्टेंट मेकिंग देम लाफ और रेजिंग अ पॉइंट फर्स्ट ऑफ ऑल इट डिपेंड्स ऑन द पर्सन ओके कि वो क्या चाहता है हाउ ही वांट्स पीपल टू परसीव हिम
or her, it's like selling any other product. I am using the term selling, but let me just explain ke agar jaise aap bahut passionately koi sabun banaya, theek hai, to pehle to aap sabun ko aisa thela mein dal ke ghar ghar mein bech rahe hai ke mera sabun bahut acha hai, theek hai, sabun le lo. हाँ. वो साबुन लोग वापरता है तो साबुन अच्छा निकलता है तो लोग और खरीदता है, ठीक है. फिर धीरे धीरे इतना ज्यादा ऑर्डर आने लग जाता है कि वो कहते हैं कि नहीं अभी इसको मैं पैकेट करके पैकेट में देगा, ठीक है ना, एक थैला छपवाएगा तो 5 किलो खरीदेगा तो उसको थैले में डाल के देगा, ब्रांडिंग करना शुरू कर दिया, ठीक है. फिर उसके बाद फिर वो थोड़ा और बड़ा फैक्ट्री लग जाता है तो वो कहते हैं कि यार अब होर्डिंग लगाते हैं जाके ताकि लोगों को पता पड़े, मालूम पड़े, ठीक है ना. वो जैसे जैसे उसका लेवल बढ़ता जाएगा तो वो ये सब चीज इन्वॉल्व होता जाएगा ऑटोमेटिकली जो कमर्शियल है. पर एट द एंड ऑफ द डे जब अगर वो अपना साबुन का क्वालिटी गिरा दिया तो वो सब चीज बेकार है. हाँ, उसको साबुन वही बेचना है. साबुन नहीं खराब होना चाहिए. स्केल बढ़ता है, लेवल बढ़ता है, उस हिसाब से चीजें ऐड होगी, लेकिन क्वालिटी तो वही है सबसे इम्पोर्टेंट. ऐसा घर घर जाके बेचता है, देखिए पुराना वाला साबुन है, कोई नया खुशबू वाला अच्छा दिखने वाला साबुन बेचते हैं तो वो चीज गड़बड़ है मेरे हिसाब से. राइट. वो साबुन वही रहने का है, क्वालिटी वही रहने का है, वो बाकी सारे मार्केट फोर्स वो अपने आप लोग तुमसे करवाएंगे, उनको कुछ नहीं करना पड़ेगा. लोग तुमको आके सजेशन देंगे कि अपन ऐसा करते हैं, एक ब्रांड पीछे एक होर्डिंग लगा देंगे, आप उसके आगे खड़े रह के एक घंटा कॉमेडी तो वही रहेगा ना. कैनी सजेशन तो अपना सेट करेगा ना. वो ये थोड़े ना कि अगर गोदरेज प्रॉपर्टीज अगर पीछे होर्डिंग लगाए तो वो सारा जो प्रॉपर्टी के ऊपर थोड़े ना मारेगा. कंटेंट तो सबसे मेन है जो आर्टिस्ट ओरिएंटेड ही है. नहीं करेगा कंटेंट तो हाँ वो रहेगा सेम. बाकी मार्केट फोर्सेस जो हैं वो अपने आप कमर्शियल चीजों को और इधर उधर की चीजों को ऐड कर लेती हैं. उसके लिए आर्टिस्ट को इतना ज्यादा भागना नहीं चाहिए. राइट. हाँ, कंटेंट पे स्टिक करेंगे, साबुन पे ध्यान देना है, पैकेजिंग या होर्डिंग अगर आएगा तो करना है, वो जरूरी है तो करेंगे. बिल्कुल करें. साबुन से ध्यान नहीं हटना चाहिए, ये सबसे बड़ी बात है. बिल्कुल. थैंक यू सो मच ओम भाई, महीप भाई, सूरज भाई एंड मनन भाई हु विल बी जॉइनिंग अस सून इनटू द नेक्स्ट सेशन. थैंक यू सो मच ऑल ऑफ यू फॉर जॉइनिंग. बहुत बहुत अच्छा लगा, बहुत कुछ जानने को मिला.